भाइयों हम लोग खड़े हैं इस टाइम मसूरी में और माल रोड पर। ये है मेरे सामने I-20 जो बहुत बुरी तरीके से अटक चुकी है क्योंकि बहुत ज़्यादा हाइट है और ड्राइवर सर लगे हुए हैं कोशिश करने में, पाजी लग रहे हैं। पंजाब कोई गाड़ी का नंबर भी है PV6। ये देखिए आप, रोड लगा रहे हैं पूरा और हिम्मत नहीं हार रहे। चढ़ाई बहुत ज़्यादा नहीं है बट बहुत ज़्यादा स्लिपरी हो गया है क्योंकि काफ़ी बर्फ़ जो है पिघल चुका है। अर्ली मॉर्निंग स्नोफॉल हुई थी और सुबह बहुत ज़्यादा था, कम हो गया है स्नो। तो रेगुलरली 1.5-2 घंटे से क्योंकि धूप है, स्नो पिघल रहा है और रोड में बहुत ज़्यादा स्लिपरी होती जा रही है। पूरी टीम लगी हुई है चढ़ाई के आखिरी पड़ाव पर। बाजी भी धक्का लगा रहे हैं दबा के और ये मिल गई तो ऑलमोस्ट गाड़ी ऊपर चढ़ गई है। एक झटका और लेना पड़ेगा सबको रुक के, मिलजुल के ताकत लगानी पड़ेगी, जोर लगाना पड़ेगा। थोड़ा ब्लॉग ये फ़नी होता जा रहा है क्योंकि मज़ा आ रहा है, लोग देख रहे हैं बहुत ज़्यादा मेरे साथ खड़े होके। तो मैं कमेंट्री वाले मूड में आ गया हूँ इस टाइम। तो दोस्तों हमें मिल गई है तीसरी गाड़ी। ये है लगता स्विफ्ट डिज़ायर जो कि फंसी हुई है बुरी तरीके से, गलत तरीके से पार्क कर दी थी किसी ने रात में और वो निकाल नहीं पा रहे हैं। तो सबसे पहले गाड़ी मिली थी हम लोग को जैगवार, इसका ब्लॉग मैंने सेपरेटली डाला है। फिर I-20, अब है ये स्विफ्ट डिज़ायर। तो गाइस एक दिन में 3 गाड़ियों का धक्का लगाना बहुत लकी बात है। सॉरी, हाँ बीच में एक वैगनार भी मिली थी, उसका ब्लॉग मैंने हटा दिया क्योंकि वो भाई साहब थोड़े नाराज़ लग रहे थे तो वीडियो शूट नहीं करनी थी उन्होंने। गाड़ी भी गजब तरीके से खड़ी करी होगी इसने भी, कड़ी होगी, पता नहीं होगा सुबह को ये हाल होने वाला है।